हेलो दोस्तों, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका दोस्त कामरान और मेरे चैनल का नाम है टेक्निकल कामरान जी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो है जेब्रॉनिक मल्टीमीडिया स्पीकर के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, आज की बहुत ही अच्छी वीडियो है। दोस्तों, मैं आपको जो है जेब्रॉनिक मल्टीमीडिया 2.1 होम थिएटर है दोस्तों मेरे पास, आप जो है सामने देख रहे हैं। तो इसकी जो है क्वालिटी बहुत ही अच्छी है दोस्तों। ये वॉल्यूम ऑफ और ऑन के लिए बहुत ही बेहतर है। और यहाँ पे इसको 2.1 जो है टू ब्रांड बास भी इसका जो है बहुत ही अच्छा है दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हैं आप दो स्पीकर इसको मिलते हैं, ठीक है। तो इसका पूरा नाम होता है दोस्तों जेब्रॉनिक 2.1 मल्टीमीडिया होम थिएटर स्पीकर, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसकी वॉइस के बारे में भी बताऊंगा दोस्तों। मेरी वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसकी वॉल्यूम टेस्ट करते हैं दोस्तों कि जो है जेब्रॉनिक मल्टीमीडिया होम थिएटर की जो है वॉल्यूम कैसी होती है दोस्तों। मेरी वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो मैं आपको जो है वॉल्यूम लगा के एक बार बता देता हूँ दोस्तों कि इसकी वॉल्यूम जो है कैसी रहती है। बहुत ही बढ़िया वॉइस है दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही बढ़िया वॉइस है। तो आप जो है ये बाई कर सकते हैं दोस्तों जेब्रॉनिक का 2.1 मल्टीमीडिया स्पीकर। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट कर ज़रूर करें दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ इसी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, टेक्निकल और एजुकेशन से रिलेटेड। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।